क्या तुमने कभी सोचा कि जब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते हैं तो हमें भी उबासी क्यों आ जाती है? मतलब ये कौन सा रिश्ता है जो लुक्का छुपी में ही चले पड़ा है? तो देखो भैया, हमारे ब्रेन में होते हैं मिरर न्यूरॉन्स। ये न्यूरॉन्स हमें दूसरों का एक्शन देख करके वही एक्शन नकल करने का सिग्नल देते हैं। इसका हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने से कोई लेना देना नहीं होता। ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे दिमाग के नकल करने की क्षमता होती है। चल झूठी, मुझको तो नहीं आती कोई उबासी। तो देखो भैया, सब लोग तुरंत रिएक्ट भी नहीं करते हैं, क्योंकि जब हमारा दिमाग फोकस या स्ट्रेस में रहता है तो ये रिस्पॉन्स को चेंज भी कर देता है। तो भैया, चाहे इंसान हो चाहे जानवर हो, हम सब एक नंबर के नकलची बंदर है।